कि सबसे पहले आपको जो ये NVS की ऑफिशियल साइट है, यहाँ पे आपको जो क्लिक हेयर फॉर मॉक टेस्ट यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद ये स्क्रीन आ जाएगी। उसके बाद आपको अपना लॉगिन और पासवर्ड कुछ नहीं डालना है, सीधा आपको साइन इन करना है। जैसे ही आप साइन इन करेंगे उसके बाद आपको ये स्क्रीन दिखाई देगी। यहाँ पर आप नीचे जो नेक्स्ट है वहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये सेम प्रोसेस वहाँ पर भी आने वाला है, ये सेम स्टेप आएंगे, तो इसलिए आप इनको देख लें अच्छे से, क्योंकि मॉक टेस्ट का मतलब वही होता है जो वहाँ पर रियल में होने वाला है। इसलिए ये जो जो स्टेप हैं, कहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, कहाँ पे आपको क्लिक करना है, वो सब वहाँ पर दिए जाएंगे। इसके बाद आपको एक या दो बार आप इसको क्लिक करके देख सकते हैं। मॉक टेस्ट को कितनी बार भी कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो 2 मिनट का मॉक टेस्ट होगा, प्रैक्टिस सेट होगा वहाँ पे, जो उसमें बाकायदा मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें कंप्लीट लिखा हुआ था कि इसके बाद क्या स्टेप होगा, उसके बाद क्या स्टेप होगा। तो ये 11:40 से 11:42 के बीच में जो 2 मिनट का टेस्ट है वो दिखाया गया है। इसमें आपको टाइप करना है और टाइप करने के लिए आपको यहाँ पे पहले क्लिक करना होगा। क्यों आप टाइप करने स्टार्ट कर दें और अगर आपने टाइप करना स्टार्ट कर दिया और आपने यहाँ पे क्लिक नहीं किया तो टाइप कुछ नहीं हो रहा था। इसलिए पहले यहाँ पे क्लिक करें और उसके बाद टाइपिंग स्टार्ट करें। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे टाइपिंग भी आ रही है, ये 2 मिनट के मॉक टेस्ट की। और इसमें आप 2-3 पॉइंट थे, वो मैं आपको, जैसे 10 मिनट का टाइपिंग टेस्ट है उसमें बताऊंगा, इसमें इतनी जल्दी कवर नहीं हो पाएंगे। इसमें आप बैक स्पेस भी काउंट होंगे आपके साइड में। अगर आप बैक स्पेस जाएंगे, जैसे यहाँ पे 1 काउंट हो चुका है। अब ये 2 मिनट का आपका मॉक टेस्ट जो टाइपिंग टेस्ट था वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपका 8 मिनट का जो ब्रेक है वो आप यहाँ पे टाइम देख सकते हैं। अब आपका ब्रेक स्टार्ट हो चुका है। तो ये 8 मिनट कंप्लीट होने के बाद जो स्क्रीन आएगी उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जैसा आप देख रहे हैं कि अब टाइम 8-9 सेकंड बचा हुआ है और आपको ओरिजिनल टेस्ट में यहाँ पर आपकी फ़ोटो भी दिखाई देगी, आपका नाम भी दिखाई देगा। अब जैसे ही टाइम कंप्लीट हुआ तो आपकी स्क्रीन पे ये स्टार्ट हो चुका है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करके, अब जैसा आप देख रहे हैं इसमें एक लाइन मैंने टाइप कर दी है और इसमें आप कहीं पर भी जाकर क्लिक कर सकते हैं। आपको कहीं पर एडिटिंग करनी है, जैसे यहाँ पे गई, यहाँ पे जा सकते हैं और ये जितने वर्ड मैंने टाइप किए हैं वो साइड में आपकी स्क्रीन पर दिखाई देंगे। यहाँ पे 89 टोटल वर्ड हैं। एरर काउंट किए इसने 3, बैक स्पेस काउंट किए इसने 1, टोटल वर्ड काउंट है 251, यानी इसमें जो टोटल वर्ड हैं वो 251 होंगे। और इसमें कितने वर्ड टाइप किए हैं, तो इसमें आपने 14 वर्ड टाइप किए हैं और की स्टॉक 89 हो गए। पेंडिंग वर्ड कितने हैं 237। यानी जो ये पैराग्राफ है इसमें आपको
251 या 252 जो भी पैराग्राफ होगा उसके हिसाब से वर्ड दिए होंगे, और उसमें आपके की स्ट्रोक के हिसाब से आपकी टाइपिंग स्पीड निकाली गई है। क्योंकि इसमें जैसे ही आप पैराग्राफ पूरा कंप्लीट करेंगे, जैसे आप पैराग्राफ कंप्लीट करेंगे तो इसमें की स्ट्रोक 1580 के आसपास आएंगे, यानी 1580 के आसपास आपके की स्ट्रोक आएंगे। उसके हिसाब से इन्होंने ये टाइपिंग स्पीड निकाली गई है जो 30 है। क्योंकि इसमें वर्ड 251 ही है, तो आपको भी हो सकता है कि वहाँ पे वर्ड 251, 252 जितने भी वर्ड हों, और एक ही स्ट्रोक आप देखेंगे कि कंप्लीट हो जाएंगे। और उसके बाद जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जितना मैंने टाइप किया है, मैंने ये यहाँ तक टाइप किया है, तो इसमें से ए तक टाइप किया है मैंने, ए भी टाइप कर दिया। उसके बाद जो ये आप कंप्लीट कर लेंगे पैराग्राफ, उसके बाद आप जो आपकी मिस्टेक है वो भी चेक कर सकते हैं। जैसे इसमें टाइपिंग है, इसमें एक ट्राइंग है और मैंने यहाँ पे टाइपिंग कर दिया है, तो ये मिस्टेक थी, तो आप इसको लास्ट में ठीक भी कर सकते हैं। यहाँ पे बैक स्पेस यूज़ करेंगे और आर पर क्लिक करेंगे, तो ये मेरी मिस्टेक एक ठीक हो चुकी है। उसके बाद आप इन दोनों मिस्टेक को भी ठीक कर सकते हैं। तो ऐसे लास्ट में अगर आपका पैराग्राफ कंप्लीट हो जाता है तो लास्ट में आप अपनी मिस्टेक भी कंप्लीट चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे 2 मिस्टेक ठीक हो गई हैं। अब यहाँ पे एरर काउंट करेंगे तो थोड़ी देर के बाद आपका, अभी 3 दिखा रहा है तो थोड़ी देर के बाद आपका 1 दिखा देगा। तो ये ऐसे इसका कंप्लीट प्रोसीजर है। बस यही सब इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। तो और भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। धन्यवाद दोस्त।